3 ऐसे पक्षी जिनकी खौफनाक आवाज सुनते ही आपकी पैंट गीली हो जाएगी। और हाँ, मैं मजाक नहीं कर रहा। नंबर 1 लून बर्ड, जिसकी आवाज कुछ इस प्रकार है कि अगर आप रात को उसको अकेले में सुनते हो तो आपको फिर नींद नहीं आएगी। नंबर 2 ये है शूबिल, जिसकी आवाज आपने एक बार सुन ली तो आप भी हैरान रह जाओगे, जो कि कुछ इस प्रकार है। नंबर 3 ये है कुक्काबुरा, जिसकी आवाज मानो ऐसी है कि रात को कोई चुड़ैल हंस रही हो।